नया लगेगा ना। एयर फिल्टर चेंज होगा भाई इसका, चैन सेट चल जाएगा। एक नॉल निकला इसमें। ऑलमोस्ट 3000 किलोमीटर चला दी मैंने। कंडीशन अभी बाइक की A1 है। ऑलमोस्ट 5 ईयर हो गए हैं। एक बार बस हमने टायर चेंज करवाया था, ये वाला बैक वाला। एयर फिल्टर हमारी गाड़ी में इंस्टॉल हो गया, भाई ने लगा दिया। और इंजन ऑयल हम ये डालेंगे इसके अंदर, ये वाला यामाहा ऑप्टिमा ये डलेगा। ये भाई ने बंद कर दी। चुन्नू इधर लटकी हुई है। और भी गाड़ियों का काम चल रहा है यहाँ पे। सोचा ब्लॉग ही बना लूँ। R15 है बाजू में, वो है। ये चलती रेडियो के बाहर। पूरा गाड़ी को हवा में उठा देते भाई साहब ये भी। हो गया आपकी 400 पार। ये जुल्मी इंसान है, शिवम शर्मा। यही हो शिवम शर्मा पंडित जी। पाँच साल हो गए ना भाई बाइक को, 5 साल हो गए। सही है, 5 साल में इंजन ऑयल कितनी चली है। देखो मोबाइल रखने वाला ये ऑयल डालने के लिए भाई साहब बहुत तगड़ा जुगाड़ बना रखा भाई साहब ने, है। कीप रख लेते ना सच्ची तो है। वैसे ये भी ठीक है। चला जाए। ये देखना भाई साहब सही जा रहा है, कटाकट कटाकट कटाकट। कितना लीटर होता है ये? 1 लीटर हो गया पूरा। चला देगा 3000 किलोमीटर है। गिरेगा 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 गिरेगा। एक लीटर इंजन ऑयल डाल दिया हमारे नकुल भाई साहब ने। स्पेशलिस्ट इंजीनियर हैं यहाँ पे यामाहा में, ये सिद्धार्थ यामाहा, मेहरौली रोड नियर बस स्टैंड। बस अब ये चैन टाइट करेंगे और चैन टाइट करने के बाद में लूप लगाएंगे इसमें, फिर एक टनाटन हो जाएगी, उसके बाद नीचे उतर जाएगी।